आजकल आपको कई जगह ये कॉन्सेप्ट मेंशन्ड मिलेगा, नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस। इस कॉन्सेप्ट का मतलब समझते हैं आइए इस वीडियो में। है क्या चीज ये? इट रेफर्स टू सस्टेनेबल मैनेजमेंट एंड यूज ऑफ नेचर। किस पर्पस के लिए? सोशियो एनवायरमेंटल चैलेंजेस के साथ डील करने के लिए। किस तरीके के चैलेंजेस होते हैं? दे रेंज फ्रॉम डिजास्टर रिस्क रिडक्शन, क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी लॉस टू फूड एंड वाटर सिक्योरिटी एज वेल एज ह्यूमन हेल्थ। NbS, that is nature based solutions, it creates a harmony between people and nature, enabling ecological development, and it represents a holistic people centered response to climate change। इसका क्या मतलब है कि जब आप क्लाइमेट चेंज के साथ डील करें, उस अप्रोच में लोगों को ध्यान रखते हुए आपको सोल्यूशन डिवाइस करना है। इट अंडरपिन्स द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स एज दे सपोर्ट वाइटल इकोसिस्टम सर्विसेज, बायोडाइवर्सिटी, एक्सेस टू फ्रेश वाटर, इंप्रूव्ड लाइवलीहुड्स, हेल्दी डाइट्स एंड फूड सिक्योरिटी फ्रॉम सस्टेनेबल फूड सिस्टम्स। ये जो सोल्यूशंस हैं, नेचर बेस्ड सोल्यूशंस, ये एक जरूरी कंपोनेंट है हमारे ओवरऑल ग्लोबल एफर्ट का, जिसके थ्रू हम पेरिस एग्रीमेंट के गोल्स अचीव करने की कोशिश करते हैं। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, करंट अफेयर्स बेस्ड है, रेलेवेंट है, वो पूछेगा।